सर्दी का मौसम आते ही अगर आपको खांसी, एलर्जी, गले में खराश, जल्दी से न ठीक होने वाली खांसी जैसी समस्या अगर होती है तो आप बेफिक्र होकर इस सिरप यानी कि फेंसिडिल DX का इस्तेमाल कर सकते हैं। केवल 2 दिनों में इस तरह की सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। हेलो दोस्तों, मैं हूं रोशन और रोशन मेडिकल स्टोर चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आइए फटाफट इस सिरप की खास बातों की चर्चा कर लेते हैं। एबार्ट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड की बनाई हुई इस सिरप का दाम 115 रुपये 80 पैसे 100 ml की पैकिंग में आपको छोटे से छोटे मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। वयस्क लोगों में अगर सर्दी, खांसी, नाक का बहना, गले में खराश, एलर्जी या इसी तरह जुड़ी तमाम परेशानियां हैं तो वो इसका सेवन कर सकता है। डेस्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरफेनामाइन मिलेट 2 mg फार्मूले से मिश्रित ये सिरप किसी भी तरह की खांसी को सही करने में सक्षम साबित हुई है। यहाँ तक कि किसी बुजुर्ग महिला या पुरुष को सांस या दमा से अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी ठीक करने में सक्षम मानी गई है। बच्चे इसके सेवन न करें और वयस्क लोग 10 ml सुबह 10 ml शाम खाना खाने के बाद यानी कि भोजन के बाद इसको पी सकते हैं। और अगर ज़्यादा खांसी आ रही हो, ज़्यादा प्रॉब्लम हो सर्दी वाली, या सर्दी के मौसम में अगर दिक्कत ज़्यादा हो गई है तो 7.5 ml सुबह, दोपहर, शाम को जो है इसको पी सकते हैं। साथ साथ चाहें तो ये किसी फार्मासिस्ट या डॉक्टर की सलाह से भी आसानी से पी सकते हैं। और इसी तरह की दवाओं की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट करना ना भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय बाय।